टेरेंस, मुझे एक आइडिया आया है। क्या तुम गुलेल को इतना पीछे खींच सकते हो कि मैं सीधे उस लगोरी तक पहुंचूं? ओके, तो तुम मुझे सीधे उसके ऊपर उड़ाओ। रेडी? रेड यार, एक बात कहूँ, मैं तुम्हारे मरने के बाद तुम्हें मिस बहुत करूंगा। स्वर्ग पहुंच जाने के बाद फोन जरूर करना दोस्त। अरे यार, इतनी ओवर एक्टिंग मत करो। ओके, रेडी? फायर!